हेलो किड्स, हाउ आर यू ऑल? वेलकम बैक टू आवर चैनल। आई एम बैक विद सब्जेक्ट इंग्लिश। यस किड्स, इन टुडेज इंग्लिश लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद आवर न्यू स्टोरी। द नेम ऑफ द स्टोरी इज नीना एंड द बेबी स्पैरोज। यस किड्स, इन लास्ट लेक्चर we had started our new unit 2, right? In unit 2 we have completed bird talk, and in today's lecture we are going to listen and learn a very interesting story, Nina and the baby sparrows. Yes kids, before starting let's read the chapter. There was great joy in Nina's house. Nina's aunt was getting married. Nina, her father, mother, and little brother were all going to Delhi for a wedding. Everyone was happy except Nina. Her mother took her to market to buy a new dress. "What color would you like?" mother asked. "I don't want a new dress, mother," said Nina. "Salwar kameez then?" Nina shook her head. "What about those white shoes you saw last week?" "I don't want those either. Thank you, mother." Nina's mother was upset, but she said nothing. They went back home and had lunch. After lunch, mother came and sat near Nina. "What is it, child?" she asked. "Why did you say no to everything?" "Mother, I don't want to go to the wedding." "But why?" Nina said nothing. Instead, two big tears rolled down her cheeks. Mother put her arms around Nina. "Don't cry, my pet," she said. "Why don't you tell me what's bothering you?" More tears rolled down Nina's cheeks. "Mother," she said, "there is a sparrow's nest on the bookshelf in my room. And there are two baby sparrows in the nest." "I see," said mother. "They are just beginning to get their feathers, and growing up makes them so hungry. All day long they cry chip chip, asking for food." "I see," said mother. "If we go, the whole place will be locked. And how will Papa and Mama sparrows feed their babies?" "Oh, Nina," cried mother, giving her a big hug. "Is that why you don't want to go to the wedding? But that's no problem at all. We will leave the window open." "Oh, can we, mother? Can we really?" "Yes, yes. We will remove all your things from the room and lock the door on the outside. So the house will be perfectly safe, and the Papa and Mama sparrows can come and go freely to just think, Nina, while you enjoy yourself at the wedding,
the baby sparrows will be getting nice and fat in their nest. Good idea, isn't it? It was a good idea. When Nina came back home from the wedding, there were two plump little sparrows flying all over the room. And wasn't Nina thrilled? So kids, aapne reading properly ki. Right, now coming to the explanation part. So let us start. Ab to aapko pata hi chal gaya hoga. Right, the name of the girl is Nina. Right, Nina ki family mein kaun kaun hai? Yes, Nina herself, her brother, her dad and mom. Right kids? There was a great joy in Nina's house. Yes kids, Nina ke ghar pe bahut hi khushi ka mahol tha. Nina's aunt was getting married. Yes, Nina ki aunty ki marriage thi. That means shaadi thi. Right, whenever any marriage occurs or any function is there at your home, you are very happy. Right, आप बहुत excited होते हो, dance करेंगे, अच्छा अच्छा खाएंगे, new clothes लेंगे. Right kids? Yes, similarly, in the Nina's house, the marriage function was there of her aunt. Okay, मतलब उनकी auntie, चाची. Right? Nina, her father, mother and little brother were going to Delhi for a wedding. Yes kids? वो कहाँ जा रहे थे मैरिज अटेंड करने के लिए? दिल्ली, द कैपिटल ऑफ इंडिया. राइट? यस. एवरीवन वाज हैप्पी एक्सेप्ट नीना. सभी घर में बहुत खुश थे एक्सेप्ट नीना. नीना खुश नहीं थी. व्हाई? हर मदर टुक हर टू मार्केट टू बाय अ न्यू ड्रेस. यस, उनकी मम्मा उन्हें कहाँ लेकर गई? न्यू ड्रेस लेने. कम ऑन, लेट्स गो परचेज अ न्यू ड्रेस फॉर द वेडिंग. राइट, उनकी मम्मा उन्हें मार्केट लेकर गई. आई डोंट वांट अ न्यू ड्रेस मदर, सैड नीना. नीना ने क्या कहा? मुझे न्यू ड्रेस नहीं चाहिए मम्मा. आई डोंट वांट न्यू ड्रेस. सलवार कमीज देन? उनकी मम्मा ने पूछा. तो ड्रेस नहीं तो सलवार कमीज. नीना शुक हर हेड. शुक मतलब शेक करना. नो. व्हाट अबाउट दोज लवली शूज यू सॉ लास्ट वीक? और उनकी मम्मा ने पूछा कि जो लास्ट वीक आपने बहुत ही प्रिटी वाइट शूज देखे थे वो? आई डोंट वांट दोज ईदर, थैंक यू मदर. और नीना ने क्या कहा? कि मुझे वो भी नहीं चाहिए, थैंक यू. नीनाज मदर वॉज अपसेट बट She said nothing. Nina की मम्मा थोड़ी सी upset हो गई, मतलब थोड़ी सी sad हो गई कि Nina क्यों नहीं ले रही कुछ. But उन्होंने कुछ नहीं कहा. They went back home and had lunch. और वो घर जाके normal routine की तरह खाना खाने लगे. After lunch, mother came and sat near Nina. Nina के पास में जाकर बैठे मम्मा और पूछा. What is it, child? She asked. Why did you say no to everything? और उनकी मम्मा ने पूछा कि क्या हुआ नीना? Are you all right? क्यों आपने सब चीजों के लिए ना बोल दिया? आप अगर रूठ जाते हो या कोई चीज नहीं अच्छी लगती तो मम्मा आती है ना मनाने, पूछने. Yes, similarly, Nina's mother also asked, What is it, child? क्या हुआ मुझे बताओ, आपने ना क्यों बोला? मदर, आई डोंट वांट टू गो टू द वेडिंग. और नीना ने क्या कहा? मुझे शादी में नहीं जाना. बट व्हाई? नीना सेड नथिंग. इंस्टेड टू बिग टीयर्स रोल डाउन हर चीक्स. और नीना ने क्या कहा? कुछ नहीं कह पाई बट उनके आंखों से आंसू आ गए. यस, मदर पुट हर आर्म्स अराउंड नीना. और मम्मा ने नीना को हग किया और पूछा. डोंट क्राई माई पेट, शी सेड. व्हाई डोंट यू टेल मी व्हाट्स बॉदरिंग यू? नीना की मम्मा ने कहा,
रो मत, मुझे बताओ क्या हुआ, कौन सी चीज़ आपको परेशान कर रही है। बॉदरिंग दैट मीन्स परेशान करती है ना कोई चीज़, जो चीज़ हमें नहीं समझ आती, बॉदर करती है। व्हाट्स बॉदरिंग यू, टेल मी। मोर टीयर रोल्ड डाउन नीनास चीक्स, और जैसे ही मम्मा ने कहा तो नीना तो और रोने लगी। मदर शी सेड देयर इज अ स्पैरोज नेस्ट ऑन माय बुक शेल्फ इन माय रूम। यस किड्स, नीना ने क्या कहा, उन्हें फिर असली बात बताई कि उनके बुक शेल्फ, बुक शेल्फ दैट मीन्स अ शेल्फ, अ कबर्ड इन विच यू कीप योर बुक्स, राइट। सो ऑन द बुक शेल्फ, बुक शेल्फ के ऊपर एक स्पैरो का नेस्ट है, चिड़िया का घोंसला। यस, इन माय रूम मतलब नीना के रूम में। एंड देयर आर टू बेबी स्पैरोज इन द नेस्ट, और वो नेस्ट में कितने स्पैरोज रहते हैं मम्मा, टू स्पैरोज रहते हैं, टू बेबी स्पैरोज रहते हैं। बेबी स्पैरोज मतलब स्मॉल स्मॉल बेबी स्पैरोज जो अभी बॉर्न हुए हैं। आई सी, सैड मदर, तो हम ऐसे नहीं बोलते, अच्छा, तो उनकी मम्मा ने बोला आई सी। दे आर जस्ट बिगनिंग टू गेट देयर फैदर्स एंड ग्रोइंग अप मेक्स दैम सो हंग्री, ऑल डे लॉन्ग दे क्राई चिप चिप आस्किंग फॉर फूड। और नीना ने क्या कहा कि मम्मा वो तो अभी जस्ट ग्रो हुए हैं, अभी स्टार्ट हुए हैं ग्रो होना, बड़ा होना, बड़े होना, उनके विंग्स भी अभी अच्छी तरह नहीं आए हैं, राइट। सो उन्हें कितनी ज़्यादा भूख लगती है, वो पूरा दिन ची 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 करते हैं, दैट गिव मी फूड, राइट। आप देखना बेबी स्पैरोज को ची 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 करते हैं तो उनकी जो मम्मा स्पैरोज एंड पापा स्पैरोज होते हैं वो आके उन्हें फूड दे देते हैं घोंसले में, राइट। सो ऑल डे लॉन्ग दे केप्ट सेइंग ची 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 एंड दे आर हंग्री। व्हाई दे आर हंग्री, बिकॉज दे आर ग्रोइंग स्पैरोज, मतलब अभी वो बेबी स्पैरोज है इसलिए उन्हें ज्यादा भूख लगती है। आई सी, सैड मदर, और मम्मा ने फिर से क्या कहा, अच्छा, इफ वी विल गो द होल प्लेस विल बी लॉक्ड एंड हाउ विल पापा एंड मम्मा स्पैरोज फीड देयर बेबीज। और नीना ने कहा कि हम वेडिंग पे चले जाएंगे सो ऑल द डोर्स विल बी लॉक्ड, सो फिर पापा एंड मम्मा स्पैरोज कैसे खाना पहुंचाएंगे बेबी स्पैरोज को। ओ नीना, क्राइड मदर गिविंग हर अ बिग हग, और मम्मा की आंखों में भी थोड़े आंसू आ गए और उन्होंने नीना को हग कर लिया। इज दैट व्हाई डोंट यू गो टू द वेडिंग, बट दैट्स नो अ प्रॉब्लम एट ऑल, वी विल लीव द विंडो ओपन। अच्छा, आप इसलिए वेडिंग पे ले ना बोल रहे हो, बट ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दे मदर फाउंड अ सल्यूशन। यस, मम्मा ने क्या कहा कि हम विंडो ओपन रख देंगे ताकि मम्मा और पापा स्पैरोस उसमें से आके उन्हें खाना दे जाएं। ओ कैन वी मदर, कैन वी रियली, तो नीना ने क्या कहा, सच में मम्मा क्या हम ऐसा कर सकते हैं। यस यस, We will remove all your things from the room and lock the door on the outside. और मम्मा ने क्या कहा, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं कर सकते, आपके रूम में से सारी चीजें उठा के किसी और रूम में शिफ्ट कर देंगे और ये विंडो ओपन रख देंगे, सो द हाउस विल बी परफेक्टली सेफ एंड पापा एंड मम्मा स्पैरोज कैन कम एंड गो फ्रीली। यस, और हम विंडो ओपन रख देंगे ताकि मम्मा एंड पापा स्पैरोज फूड दे जाएं और हाउस भी पूरा सेफ रहेगा। टू जस्ट थिंक नीना, व्हाइल यू एंजॉय योरसेल्फ एट द वेडिंग द बेबी स्पैरोज विल बी गेटिंग नाइस एंड फैट इन देयर नेस्ट। यस, क्या कहा मम्मा ने कि जब तक आप वेडिंग एंजॉय करोगे, जहां वेडिंग एंजॉय करोगे, शादी में नाचोगे गाओगे, तब तो ये बेबी स्पैरोज फूड खा के बड़ी हो जाएंगी, स्ट्रांग हो जाएंगी, फैट हो जाएंगी, राइट। गुड आइडिया इजंट इट, मम्मा ने क्या कहा, अच्छा आइडिया है ना। इट वॉज अ गुड आइडिया, नीना ने क्या कहा, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। व्हेन नीना केम बैक फ्रॉम द वेडिंग, यस, और जब नीना
बहुत ही इंजॉय करके वेडिंग से वापस आई. सो व्हाट शी सॉ, यस देयर वर टू प्लम्प लिटिल स्पैरोज फ्लाइंग ऑल ओवर द रूम. और जैसे ही वो आई तो उन्होंने देखा कि टू बेबी जो स्पैरोज थी वो बड़ी हो चुकी थी और वो पूरे रूम में उड़ रही थी. एंड वॉजंट नीना थ्रिल्ड? और नीना ये देख के बहुत ही हैप्पी हो गई. राइट किड्स? यस. सो दिस स्टोरी शोज हाउ द नीनाज हार्ट इज इनोसेंट. राइट, नीना का हार्ट कितना प्योर एंड इनोसेंट है. राइट, वी ऑल फील फॉर बर्ड्स एंड एनिमल्स. राइट किड्स, हमें सबको बर्ड्स एंड एनिमल्स के लिए एक स्पेशल प्लेस होती है हमारे हार्ट में. राइट, कभी भी हमें किसी बर्ड या एनिमल को हर्ट नहीं करना चाहिए. वी शुड नॉट टीज देम एट ऑल. राइट किड्स? यस, दे आर पार्ट ऑफ नेचर. राइट, जैसे हम सांस लेते हैं, हम ऑक्सीजन लेते हैं, ब्रीदिंग प्रोसेस चलता है, वैसे सिमिलरली बर्ड्स भी जीते हैं, बर्ड्स एंड एनिमल्स भी सांस लेते हैं. राइट किड्स? बट दे डोंट हैव इवन द होम. वो तो अपना घर खुद बनाते हैं. राइट, सो व्हाट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी? यस, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उन्हें थोड़ा अटेंशन दे, थोड़ा ध्यान दे, जितना हो सकता है हम उनके लिए कुछ करें. राइट किड्स? यस.